सिरमिटिया ला रे। हाँ लाई था। अरे ये कहाँ से क्या अचानक से यार? अरे यार खसिया सा है यार, नहीं कहा सिया सा तो सिरमिटिया क्या लाई? आग अपने हिमालय पर्वत पे खड़ा होके हम लाई कहा है? चलो आओ। अरे यार वो कहाँ लटका हमी जो उतरो यार खसिया सा आया है यार। खसिया सा अच्छा उठवाओ बोरवा। यार ऊपर आ कहाँ खाई जाते हो? एक ठो बुढ़न नहीं खम पास माठर बना। अरे तो तुम्हारा मुंह फाड़ लेकर घूमी बोल ना बोली कहाँ गए हो? अंदर ऊपर आ क्या कर सिरमिटिया क्या उठवाई? माठर पे तेरे माधर में नहीं सिरमिट उठाओ। अरे चवा कहाँ खाई गए यार? हम से मिलके नहीं देख पाते थे तो हम दिया थे तू खच से नहीं चवे आई जात हो तो खांसी परेशान करे ज्यादा। चलो तू परेशान करे हो। हाँ ले जाता हूँ तेरा मामा क्या कर लिया? अरे भाग भाग उड़ा सिर में। अरे यार ये कहाँ भाई का चला गया? क्या करते थे? अरे तू हम बाउरा डायरा सिर में नहीं काम हो सिर में से नहीं काम हो। चलो ऊपर चलो तब कौन काम करो? चलो ऊपर फिर से ढकेला काम में है। अरे यार तू बतिए नहीं मान कहाँ गया? अरे यार कहाँ गया? अरे यार कहाँ गया? कहाँ गया? अरे तो ऐसा तो परेशान हो गए हम बहु मारी नहीं मिलाता है। एक काम करो तू चलो भाऊ ऊपर आ चलो। तुम खावे ना हम खावे चलो ऊपर आ चलो। परेशान कह दिया था भाऊ तुम्हारे नाते अभी काम ना शुरू भाऊ तो हर खांसी शुरू हो गए। क्या कर रहे यार? चलो अरे यार ऐसे तू परेशान कहना है ऐसे लागत है। ए, तू तो यार भागा था अकेला। अरे यार तू यहाँ हम ना चुके अंदर। चलो यार तुम्हारे नाते 5 बजे का काम नहीं भाव अभी तक। हमरे नाता कहाँ गए हो? ओ चाचा हेलो देख बाबू वाहन मलकिन से गोड़ दबाओ दवाई पी ले आज काम नहीं हो पाई बिहान काम पे आई। अरे यार लेकिन कमवा क्या कराई? कहाँ गए भैया? अरे मेहमान को भैया लेकर चला